हेलो फ्रेंड, ये है पल्सर आर एस का फ्यूलिंग गेज और ये इसकी तार है जो जुड़ी होती है मीटर से। हम इसको खोल के कर देंगे अलग और उसके बाद में छोटी सी तार डालेंगे, ज्वाइंट कर देंगे ताकि हमको पता लग जाए फ्यूलिंग गेज ख़राब है या मीटर ख़राब है। अगर तार जोड़ने के बाद आपका मीटर फुल बता रहा है तो इसका मतलब आपका मीटर सही है, फ्यूलिंग गेज में दिक्कत है। आइए मीटर देखते हैं। ये देखिए फ्रेंड, मीटर इसका बता रहा है फुल, इसका मतलब बाइक का मीटर बिल्कुल सही है और फ्यूलिंग गेज में ही दिक्कत है। तो मैं इसको कैसे ठीक करता हूँ मैं आपको पूरी वीडियो में बताऊंगा। और मैंने ये जंपा 66 से देखा था। तो आप किसी भी स्कूटर बाइक का मीटर सही कर सकते हैं।